नमो बुद्धाई, जे भीम, जे भारत, मित्रो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में देगे बेल आइकोन को दवाना उद भूलें इसी के साथ नए वाले चैनल को जरू सब्सक्राइब करें जो आइन वाले चैनल पर जो नए व्लॉग आए है अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो जरूर देखे यहाँ उपर लिंक आ रही होगी तो भगवान शब्द भारतिय संस्कूरति में एक बहुत ही अंतरनीहित शब्द है भगवान सर्वशक्तिमा दाता परमात्मा हाला कि इस अर्थ में इस शब्द का परियोग बहुत बाद में हुआ प्रतित होता है यह शब्द वेदो या उपनी देशों में भी नहीं मिलता है यह शब्द कुछ बात के वयदिक साहित्य में प्रकट होता है बक्ति संप्रदाई में आनिक देवों के ल करते समय उन्हें बुद्ध नाम से संदर्वित करने के बजाए भगवा शब्द का अक्सर सम्मान पुरुवक उच्चारन किया गया है उधार नार्त एक समय की बात है भगवा शब्द की उत्पति मुल्शब्द भगग से हुई है भगगशब्द संस्कृत में बंज का परिय पाली में इसके लिए शब्द है भग प्लस वान भग कारत है नश्ट या विध्वंस और वान कारत है हमारे मन की वासना अर्थात भगवान शब्द कारत है वह विक्ति जिसने अपने मन के सभी विकारों या वासनाओं को नश्ट कर दिया हो पाली त्रिपिटक में इसके इत्यास में केवल दो सच्चे भगवान होये हैं भगवान बुद्ध और भगवान महावीर भगवान बुद्ध के समय में विक्षु केवल त्यागे होई कपड़े पहिंते थे यानि लाश पर पड़ा कपड़ा या इस्तिमाल में नहीं होने पर फेके देया गए कपड़े ऐ पूरी रेखिव फसल और खेतों में कदमों को देखने के बाद भगवान बुद्ध ने बनते आनंद को ऐसा चिवर बनाने के लिए कहा था इस कपड़े को एक खास रंग दिया गया जो त्याग महिनत और विरक्त का प्रतिक बन गया था यह रंग मन की वासनाओं का नाश करन वाली विरता का प्रतिक बन गया वही रंग भगवा के रूप में आस्तित्व में आया जिस प्रकार वह मन के शित्रों को परास्त करने वालों का रंग था वैसे ही वह आगे जाकर बहारी दुनिया के शित्रों का नाश करने वालों की जितका भी रंग बन गया तो मित्रो त सतागत बुद्ध ही एक मात्र ऐसे विक्ति थे जिन्होंने अपने मन पर अपने वासनाओं पर नियंतरन किया था। मित्रो आशा करता हूँ आपको यह विडियो पसंद आया हो विडियो पसंद आया हो तो इस विडियो को लाइक कीजे ज्यादा से ज्यादा शेर कीजे हमारे नएवाली चैनल पर जो नएव लॉग आये है वो आपको यहाँ दिखाए दे रहे होंगे क्लिक करे और जरूर देखे चलो मिलते आगले वीडियो में नमो बुद्धाई जे भिम जे भर्द